Hello students, welcome back to this YouTube channel. Today in 11th commerce CCSP will be continuing with our ongoing chapter, that is chapter number 2, company secretary. In the previous part of this video of this chapter, we have studied about the introduction of company secretary, about the KMP, that is key managerial personnel, 5 topmost KMP for a company, and then qualities of a company secretary. What does a company, what kind of qualities a company secretary should possess? Okay, in today's video we will try to cover out qualifications of the company secretaries. What kind of qualifications, whether it is educational, whether it is we can say as per the norms of the Companies Act, as per the legal provisions, or what as per the market in which the industry is, does a company secretary should have or a require. Okay, so talking about qualifications of company secretary, in the Company Act, minimum qualification of the company secretary is prescribed, but usually the secretary acquires more qualification to fulfill his responsibility effectively and easily. This qualification can be achieved through education and training. Okay, so what is saying that we have a minimum required qualification under the Companies Act for a company secretary. Okay, but that minimum subscription, minimum qualification is not enough to be a proper or good secretary. For that, a company secretary needs to acquire more qualification so that he can fulfill his responsibility effectively and easily, and that can be through education and through training. Okay, सो क्या कहा है, कंपनीज एक्ट के अंदर मिनिमम क्वालिफिकेशन हमें बताई हुई है कि कंपनी सेक्रेटरी इतना मिनिमम क्वालिफाइड होना चाहिए एजुकेशनली, बट सिर्फ मिनिमम क्वालिफिकेशन से कंपनी सेक्रेटरी का काम नहीं चलेगा. अगर कंपनी सेक्रेटरी को इफेक्टिव और एफिशिएंट होना है या इजीली सारे काम पूरे करने हैं, तो मिनिमम क्वालिफिकेशन से कहीं ज़्यादा क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, और वो क्वालिफिकेशन या तो एजुकेशन से आएगी या फिर प्रॉपर ट्रेनिंग से. कुछ नया सीख रहे हैं, प्रॉपर ट्रेनिंग होती है तो आएगी. क्लियर? नाउ व्हाट काइंड ऑफ क्वालिफिकेशन डज अ कंपनी सेक्रेटरी हैव? फर्स्ट वन इज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन. कंपनी सेक्रेटरी मस्ट हैव अ सर्टिफिकेट ऑफ इंस्टीट्यूट ऑफ कंपनी सेक्रेटरी, दैट इज ICSI ऑफ इंस्टीट्यूट ऑफ कंपनी सेक्रेटरी ऑफ इंडिया, दैट इज ICSI. It means he must be company secretary. Moreover, degree of law helps him to prepare agreement, legal documents and contracts in other legal affairs. See, जैसा कि हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा कि मिनिमम क्वालिफिकेशन हमें कंपनी सेक्रेटरी कंपनी एक्ट में बता दिया है, लेकिन सिर्फ मिनिमम सेक्रेटरी मिनिमम क्वालिफिकेशन से कुछ नहीं होगा, उसके लिए भी हमें एक्स्ट्रा देन मिनिमम क्वालिफिकेशन चाहिएगा. सो फॉर दैट पर्पज, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो the individual candidate, he or she must be certified from ICSI, Institute of Company Secretary of India. लेकिन सिर्फ ICSI से company secretary करना है, certification पाना ही काफी नहीं है. उसके साथ साथ अगर law की degree है तो वो उसको helpful होगी, क्योंकि उसको सारा काम जो है legal documents prepare करना है, agreements prepare करने हैं, contract prepare करने हैं, legal affairs की take care करनी है. So additional degree of law is helpful एज अ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन. सर्टिफिकेट और कंपनी सेक्रेटरी डिग्री क्वालिफिकेशन फ्रॉम ICSI इज मस्ट, बट अ डिग्री ऑफ लॉ कैन बी हेल्पफुल. ओके, नेक्स्ट वन इज नॉलेज ऑफ अकाउंटिंग. सो द फर्स्ट पॉइंट वॉज द मिनिमम रिक्वायर्ड क्राइटेरिया. ओके, इतना तो होना ही चाहिए. अब उसके अलावा इफेक्टिव और एफिशियंट होने के लिए क्या क्या होना चाहिए? सो फर्स्ट इज नॉलेज ऑफ अकाउंटिंग. The books of account must be prepared as per rules and regulations. Of the company in time, then only it may be possible to get them audited in time. There are responsible, these are the responsibilities of the company secretary. If the accounts are prepared in time, the secretary can submit annual accounts in time to the shareholder at the annual general meeting. He is able to do this if he has basic knowledge of accounts. Okay, now year end
आफ्टर ईयर एंड जो मीटिंग होती है शेयर होल्डर्स के साथ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के साथ, उसमें कंपनी सेक्रेटरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि लास्ट ईयर के जो अकाउंट्स है, लास्ट ईयर के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट्स है, उनको ऑडिटेड रिपोर्ट शेयर होल्डर के सामने रखनी होती है। ओके, नाउ व्हाट डू यू मीन बाय ऑडिट? ऑडिटेड मीन्स चेकिंग, ऑडिट मीन्स क्रॉस चेकिंग और चेकिंग। सो इफ द अकाउंट्स आर मेड एज पर रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ कंपनीज एक्ट, वो चेक करता है, उसे ऑडिट कहते हैं। ओके, और वो प्रॉपरली चेक हुए या नहीं, प्रॉपरली बने हुए या नहीं, उसका एक बेसिक नॉलेज कंपनी सेक्रेटरी को होना चाहिए, क्योंकि उसको पता चले कि यहाँ गलती है या यहाँ गलती नहीं है, या इसको ऑडिट करा के ये ऑडिटेड जो है वो करेक्ट है और उसको हम एज अ फाइनल अकाउंट्स प्रेजेंट कर सकते हैं। सी, अगर फाइनल अकाउंट कंपनी में प्रेजेंट करने के बाद कोई मिस्टेक आती है तो उसमें कंपनी के गुडविल, कंपनी की इमेज हार्म हो सकती है, कंपनी अपने इन्वेस्टर्स लूज कर सकती है। इसलिए कंपनी सेक्रेटरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि प्रॉपरली अकाउंटिंग की बेसिक नॉलेज से चेक कर ले कि ये जो अकाउंट्स प्रिपेयर है वो एज पर रूल्स एंड रेगुलेशंस है और प्रॉपर ऑडिट हुए हैं या नहीं हुए। क्लियर? सी, कंपनी सेक्रेटरी हैज नॉट टू चेक द हैज नॉट टू ऑडिट और हैज नॉट टू चेक और हैज नॉट टू मेक द अकाउंट्स, बट अ बेसिक अकाउंटिंग नॉलेज इज नेसेसरी। ओके, अगर मुझे किसी क्लास में कहता है कि आपको अटेंडेंस लेनी है, आपको क्लास टीचर बनाया है, ठीक है, तो उसका मतलब ये नहीं कि मुझे अटेंडेंस रजिस्टर फिल करना है। इधर दे कैन गिव मी कंप्यूटराइज्ड कॉपी और इधर आई कैन टेक एनीवनस हेल्प फॉर दैट, बट मुझे अटेंडेंस लेना आना चाहिए, आई शुड नो बेसिक अबाउट दैट। ओके, फॉर एग्जाम्पल आई हैव केम टू ए क्लास फॉर प्रॉक्सी पीरियड मैथमेटिक्स। ओके, दैट डजंट मीन दैट आई शुड टीच यू आर मैथमेटिक्स, बट इफ द प्रॉक्सी टीचर हैज प्लान्ड अ टेस्ट फॉर दैट पीरियड, सो आई शुड नो समथिंग अबाउट दैट। क्लियर? तो बेसिक नॉलेज होना चाहिए, बेसिक नॉलेज ऑफ अकाउंटिंग। नेक्स्ट इज नॉलेज ऑफ ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन। कंपनी सेक्रेटरी इज चीफ ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट, ही मस्ट हैव एबिलिटी एंड नॉलेज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एंड कोऑर्डिनेशन ऑफ वर्क बिटवीन डिफरेंट डिपार्टमेंट्स। कंपनी सेक्रेटरी रिक्वायर्स नॉलेज ऑफ ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन टू रिजॉल्व प्रॉब्लम्स अराइजिंग इन डे टू डे ऑफिस फंक्शन। कंपनी सेक्रेटरी जो होता है वो एक तरीके से ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन का चीफ है, सीई, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ऑफ ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन। सो ही शुड हैव प्रॉपर एबिलिटी एंड नॉलेज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क एंड प्रॉपर वर्क कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है अमंग द डिपार्टमेंट्स, कोऑर्डिनेशन कैसे मेंटेन करना है, एज वेल एज एट द सेम टाइम ही रिक्वायर्स अ प्रॉपर नॉलेज ऑफ ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन, दैट हाउ द वर्क्स आर टू बी डन, हाउ कैन दे कैन बी डन इफेक्टिवली, हाउ स्मॉल प्रॉब्लम्स अराइजिंग इन द ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन कैन बी रिजॉल्व इन डे टू डे ऑफिस फंक्शंस। ओके, सो ही शुड हैव अ बेसिक नॉलेज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एंड कोऑर्डिनेशन ऑफ वर्क एज वेल एज नॉलेज ऑफ ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन टू रिजॉल्व प्रॉब्लम्स इन डे टू डे एक्टिविटीज। ओके, नेक्स्ट इज नॉलेज ऑफ मीटिंग मैनेजमेंट, दिस वन इज इंपॉर्टेंट पॉइंट। नाउ द लेट अस अंडरस्टैंड, रीड फर्स्ट एंड देन आई विल एक्सप्लेन व्हाट इज मीटिंग मैनेजमेंट। द कंपनी सेक्रेटरी हैज टू अटेंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीटिंग लाइक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मीटिंग, शेयर होल्डर्स मीटिंग, क्रेडिटर्स मीटिंग। इन दिस मीटिंग सेक्रेटरी हैज टू परफॉर्म ड्यूटीज बिफोर मीटिंग, ड्यूरिंग मीटिंग एंड आफ्टर मीटिंग। He has to issue notice for meeting, he has to prepare agenda and also he has to write down minutes. During this meeting he has to observe rules and regulations for quorum, proxy, voting rights as per company act. So the company secretary requires knowledge of meeting management. Okay, 3 points sir. मीटिंग मैनेजमेंट क्या होता है? मीटिंग मैनेजमेंट मींस द होल एंड सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑर्गेनाइजिंग अ मीटिंग, एंड द होल एंड सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑर्गेनाइजिंग अ मीटिंग स्टेज ऑन द शोल्डर्स ऑफ कंपनी सेक्रेटरी। कंपनी सेक्रेटरी को मीटिंग से पहले का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी रोल्स होती है, मीटिंग जब चल रही होती है ड्यूरिंग मीटिंग्स भी काम होते हैं, ड्यूटीज होती है, और आफ्टर मीटिंग भी ड्यूटीज होती है। ओके, फॉर एग्जाम्पल बिफोर मीटिंग ड्यूटीज में आता है नोटिस इश्यू करना, मीन्स मीटिंग अगर कॉल करनी है, मीटिंग बुलानी है, तो इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ कंपनी सेक्रेटरी टू राइट अ नोटिस एंड फॉरवर्ड इट टू द मेंबर्स टू बी कॉल्ड। ओके, एंड
that also there is some we can say huge responsibilities for a company secretary, because अगर कोई general meeting है तो उसका notice 21 days पहले every shareholder तक पहुंच जाना चाहिए. अगर board of directors meeting है तो every board of directors तक 7 days पहले notice पहुंच जाना चाहिए. ओके अगर सपोज इफ यू हैव 10 लाख शेयर होल्डर्स एंड 9,99,999 गॉट द मीटिंग द नोटिस फॉर मीटिंग 21 डेज अगो बट ओनली वन शेयर होल्डर गेट डज नॉट गेट द नोटिस ऑफ मीटिंग 21 डेज अबो द होल मीटिंग कैन बी कैंसल्ड इफ दैट वन शेयर होल्डर वॉन्ट्स. मीन्स अगर आपने एनुअल जनरल मीटिंग करी है 10 लाख शेयर होल्डर्स है आपके पास, 10 लाख को नोटिस भेजा है आपने और पूरी तैयारी करी हुई है मीटिंग्स के लिए, हॉल्स बुक किए हुए हैं, कॉर्पोरेट मीटिंग्स आपको पता है 5-star 7-star रिसॉर्ट्स में होती है, वहाँ बुकिंग करी हुई है, इतने बड़े बड़े कॉन्फ्रेंस हॉल बुक किए हुए हैं, और एक शेयर होल्डर के पास अगर 21 डेज से पहले नोटिस नहीं पहुँचता तो वो एक शेयर होल्डर पूरी मीटिंग कैंसिल करवा सकता है. सो द कंपनी सेक्रेटरी नीड्स टू बी मोर केयरफुल मोर विजिलेंट इन दिस ड्यूरिंग मीटिंग. मीटिंग स्टार्ट होने से पहले कंपनी सेक्रेटरी को एक एजेंडा प्रिपेयर करना होता है. ऑल दो नाउ अडेज कंपनी सेक्रेटरी इज प्रिपेयरिंग एजेंडा विद द नोटिस ओनली. जो नोटिस होगा उसमें आपको मेंशन करके देंगे इस एजेंडा इस टॉपिक के ऊपर मीटिंग है. सो एजेंडा मींस द डिसाइडिंग टॉपिक एंड फ्रेमिंग टॉपिक ऑन विच डिस्कशन विल बी डन एंड राइटिंग डाउन द मिनट्स. राइटिंग डाउन द मिनट्स मींस ये ड्यूरिंग मीटिंग और आफ्टर मीटिंग दोनों होता है. राइटिंग डाउन द मिनट्स मींस व्हाट वर द इंपॉर्टेंट डिस्कशन डन एंड डिसीजन टेकन थ्रू आउट द मीटिंग. मीटिंग में क्या क्या हुआ मतलब मिनट्स मींस इफ समवन इज नॉट एबल टू जॉइन द मीटिंग इफ ही और शी रीड्स द मिनट्स दे आर एबल टू अंडरस्टैंड द व्हाट दे आर एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट हैपेंड थ्रू आउट द मीटिंग उसे मिनट्स कहते हैं. मीटिंग के अंदर क्या क्या डिस्कस हुआ, क्या डिसीजन लिया गया. ओके नाउ कोरम. कोरम मींस मिनिमम अटेंडेंस. हर एक मीटिंग की एक मिनिमम अटेंडेंस होती है, वो मिनिमम अटेंडेंस फुलफिल हुई है नहीं वो ध्यान रखना कंपनी सेक्रेटरी का काम है. प्रॉक्सी मींस इफ आई एम अ शेयर होल्डर एंड आई एम नॉट एबल टू जॉइन द मीटिंग ड्यू टू सम रीजन दे कंपनी एक्ट अलाउ मी टू सेंड समवन एल्स ऑन माय बिहाफ दैट इज नोन एज प्रॉक्सी. दैट इज लाइक वी हैव प्रॉक्सी पीरियड्स. ओके सो प्रॉक्सीज का भी फॉर्म आता है. प्रॉक्सीज फॉर्म फिल हुए हैं नहीं प्रॉपरली कंपनी सेक्रेटरी हैज टू चेक फॉर इट. कंपनी सेक्रेटरी हैज टू प्रोवाइड फॉर्म्स फॉर इट. एंड लास्ट वन इज वोटिंग राइट्स. कंपनी सेक्रेटरी हैज़ टू चेक द वोटिंग राइट्स एज पर द टाइम व्हेन द वोटिंग इज टू बी डन बिकॉज इन कंपनी वोटिंग राइट इज पर शेयर. इफ आई एम हैविंग 10 शेयर आई विल बी हैविंग 10 वोट्स. इफ आई एम हैविंग 10 लाख शेयर्स आई विल बी हैविंग 10 लाख वोट्स. क्लियर. सो कंपनी सेक्रेटरी हैज़ टू कीप चेक ऑन दिस ऑल्सो. ओके नेक्स्ट इज नॉलेज ऑफ वेरियस एक्ट. इन द प्रेजेंट सिचुएशन द कंपनी सेक्रेटरी इज सपोज टू नो वेरियस लॉ. It is very essential to manage company effectively. In this day, in these laws, particularly Indian Contract Act, SEBI Act, Sales of Goods Act, Stamp Duty Act, Provident Fund Act, VAT Law, nowadays GST also, Service Act, etc. are essential for the company secretary to perform his duty perfectly and lawfully. By the knowledge of this law, he can prevent probable legal hurdles. Obvious reason है कि सिर्फ company secretary से company act law पता होंगे तो आप सब effectively and efficiently manage नहीं कर सकते. For you to manage effectively and efficiently, the company secretary should be knowing somewhat about these laws. We are not saying that he or she should be master in these laws, but they should know about the basic of this law so that they can easily work out when they are in trouble or they can avoid the legal hurdle. Okay. Next is knowledge of economical and political affair. Economical and political affair. The company is formed in society. Ultimately, it is a part of society. It came across different sections of society. The company is affected by economical and political affairs of the society. The secretary must converse himself with present affairs and changing situations. The company. So the board of directors may be intimated in proper time. Situation can be handled properly and arising situation can be turned into profitable one.
कंपनी सेक्रेटरी को पता होना चाहिए कि वो जिस सोसाइटी में काम कर रही है उसके आसपास का इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल अफेयर्स में क्या चल रहा है. इफ दे आर एबल टू नो, इफ दे आर क्विक टू ग्रेस अबाउट द चेंज टू बी कम, दे कैन इंटीमेट और द कंपनी सेक्रेटरी कैन इंटीमेट द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एंड टाइमली डिसीजन कैन बी टेकन सो दैट द सिचुएशन कैन बी हैंडल्ड प्रॉपरली एंड सिचुएशन कैन बी टर्न इन टू प्रॉफिटेबल वन. रिसेंट एग्जाम्पल तो COVID-19, सम ऑफ द कंपनीज वर क्विक टू ग्रैप द सिचुएशन एंड केम अप विद न्यू आइडियाज. फॉर एग्जाम्पल एशियन पेंट इज अ पेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी. नाउ कंपनीज मैनेजमेंट और कंपनीज कोर गॉट टू नो फ्रॉम समवट लाइक कंपनी सेक्रेटरी और समवट लाइक ऑफिशियल्स दैट इकोनॉमिक क्राइसिस आर कमिंग गोइंग टू कम इन टू द ऑर्गेनाइज और सोसाइटी. सोसाइटी में इकोनॉमिक क्राइसिस आने वाले हैं, लॉकडाउन हुआ है, सब बंद है, तो कोई भी इस सिचुएशन में कलर तो नहीं कराने वाला घर को. पेंटिंग ऑफ वर्क विल बी 80-90% डिमोलिश्ड. ओके, देयर विल बी ब्रेक डाउन फॉर 80-90%. सो व्हाट एशियन पेंट डिड, एशियन पेंट कम विथ एन ओन ब्रांड ऑफ सैनिटाइजर्स. व्हाई? बिकॉज एशियन पेंट ऑल्सो मैन्युफैक्चर्स द टर्पेंटाइन एंड थिनर which includes somewhat same material of sanitizers, rubbing alcohol and all for removing the stains of color. So Asian Paint was having raw material and companies like Asian Paint have a cheapest raw material. So they use their raw material for something else. So this is essential when you have knowledge of economical and political affairs. Next is knowledge of current issues. Company secretary must know the current affairs and present problems. Same example we can take in this. The current affairs may affect the development of a company. Example, in Assam, certain group has put restriction on exporting crude oil. In such type of situation, the secretary may provide proper guidance to board of directors to prevent such situation in future. Assam just state mein kya hai ki certain groups are created and they have put restriction on exporting of crude oil. They will not export crude oil. Okay, so if they will sell crude oil to the local companies only. So it is good for the local companies, so they can directly purchase from them. Or if you are also a crude oil producing company, then you can export because your competition will be less. So you have to deal like this. Next is excellent command over English and other languages. See, nowadays in corporate sector, or we can say nowadays in normal sectors also, normal day-to-day businesses also, English language for communication purposes must. If a company sends a letter in Hindi, there is a sure guarantee or there is a more of a chances that the company to which it has been sent it will not have a proper, we can say, translator who can translate that Hindi into English. Or there are more chances that they will not understand what you written in Hindi if you write it in pure Hindi. शुद्ध हिंदी, देखो शुद्ध हिंदी में हमने कुछ लिख के भेजा है, कोई लेटर लिख के भेजा, तो पूरे पूरे चांसेस है कि सामने वाली कंपनी को या सामने वाले ऑर्गेनाइजेशन को वो लेटर का कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा या पूरा लेटर समझ में नहीं आ सकता. ओके, सो फॉर नाउडेज इंग्लिश इज वेरी मच एसेंशियल फॉर कम्युनिकेशन इन बिजनेस. एंड कंपनी सेक्रेटरी हैज टू फॉलो कॉरेस्पॉन्डेंस कम्युनिकेशन विद वेरियस पार्टीज, सो ही मस्ट बी गुड कमांड ओवर इंग्लिश. Rather than English, they should also have command over foreign language because the companies who are dealing with foreign trade, international trade, for example, a company is dealing with German companies in Germany. So the company secretary should know somewhat of German language. Okay, so command over English as well as other foreign languages. Knowledge of public relation means company secretary has to maintain relations with various parties. For example, company relation has to maintain public relations with parties such as politicians or we can say other business vendors, creditors, suppliers, so that the goodwill or the prestige of the company should be maintained. So company secretary should be a well groomed personality, a personality who is able to maintain the public relations. And the last knowledge that we expect from a company secretary, that in modern times, nowadays in modern era, basic requirement for a company is computer or electronic gadgets. Okay, so company secretary should be knowledgeable about the basics of computer,
as well as electronic gadgets that are used. Okay, these are the computer is very helpful for storing various types of information regarding shareholders, debenture holders, board of directors, creditors, or other informations of company on huge scale. It also saves time, resources, and labor. To gain this advantage, knowledge of computer is essential. Moreover, he must be well conversant with electronic gadgets which are used in office administration to command and control over indiscipline of employees. Means, agar aapko pata hai ki koi employee indiscipline kar raha hai, ya uske indiscipline pe command chahiye, so that you should be well versed about the electronic gadgets and knowledge of computers. Okay, so these were 10 qualifications that we expect from a company secretary to be a properly effective and efficient company secretary. Okay, this was today. This was all for today's video. If you are having any doubt, please fill down the comment section. Till then, stay home, stay safe, happy learning.